हुण मैं एक होर बेनती करदा कि पंजाबी जिहड़े सिख है उन्हां नूं पंजाब दी पुलिस विच 800 मुंडा दूजे सूबे तो भर्ती होया बोलिया कोई चन्नी नहीं बोलिया फिर मैं मिल के चन्नी नूं कहा सी मैं कहा रोक दे कहिंदा की रोकना हुण जिहड़े हो गए नहीं बोलता कोई जो अकाली दल नहीं बोलिया तो कहते बोले ये हूँ इदू अगे आ जाओ ना इत्थे बोलिया हुण जरा ध्यान नाल कि असी पंजाबी बोली नूं दूजे सूबे च कश्मीर उहदे विच यूपी विच हिमाचल विच जीरो कराता है। मैं जाके देखिया पिछले 50 साल विच मैं उत्तर प्रदेश जाके जो चार्ज लिया मैं पुछया भी एक इन्हां दा किवें करना है पंजाबी दा देखी तक देखिए मैं क्या भी वो मैमोरेंडम कढ़ो जिहड़े सिखां ने दिते है 50 साल च यूपी दी सरकार नूं एक भी मैमोरेंडम नहीं उन्हां दे रिकॉर्ड च जिथे बादल ने जां बादल तो पहला अकाली दल ने कदे कोई मंग मंगी होवे। मैं गया मैं जाके पुछया पंजाबी बोली दा की हाल है लखनऊ वह कहिंदा जो कुछ भी नहीं भाई नहीं मैं किन्ने चिर तो कहिंदा 14 साल तो पंजाबी दा कोई मैंबर ही नहीं पंजाबी दा। मैं चाके जगजी जग्गी साहब उत्थों दे हैगे है उत्थों उन्हां नूं लाता मैंबर ते किन्ना सी बजट 5 लख। मैं चखलेश नूं कहा जी 5 लख थोड़ा कहिंदा किन्ना कर दिए मैं क्या 7500 कर दिओ कहिंदा वह किन्ना हुंदा मखी पुछ लो हस के मैं कहता फिर मुड़ के मैं क्या जी 1 लख कह के 1,15,00,000 कर दो मैं 5 लख तो 1,15,00,000 करता। मैं सैमीनार कराए मैं पंजाबी पढ़ाई दे टेस्ट लाए मुसलमाना दी 4 कुड़ियां पंजाबी लिखण च फर्स्ट आ गईं। मैं तो हैरान होया पिया कोई करे भी जिहड़ा करदा उहनूं चुप करके गाल कढ दिंदे आ। ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਰੰਬੋਲੀ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋਇਆ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਰੰਬੋਲੀ ਵੀ ਉਹਨੇ ਕਸੂਰਵਾਰ ਨੇ ਜਿੰਨੇ ਬਦਲ ਕੇ ਨੇ ਲੋਕ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਸੂਰਵਾਰ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਰੀ ਜੁੜਲੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਤਰੇ ਵੀ ਰਿਕਾਰਡ ਠੀਕ ਕਰ ਲਓ ਹਾਂ ਮੈਂ 1985 ਚ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਛੱਡਤਾ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬਰਨਾਲਾ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ 1985 ਤੋਂ 1997 ਤੱਕ 1985 ਤੋਂ 1997 ਤੱਕ ਇਹ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕੋਈ ਲਗਭਗ 12 ਸਾਲ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕੇਂਦਰ 'ਚ ਮੰਤਰੀ ਬਣ ਗਿਆ 96 'ਚ ਮੈਂ ਤਾਂ ਛੱਡਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਸੁਰਜੀਤ ਬਰਨਾਲੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿਤਾ ਸੀ ਵੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਖਰੜ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਿਆ ਉਦੋਂ ਕਿਹੜਾ ਤੇਜ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਿਹੜਾ ਖਰੜ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲੜਿਆ ਖਰੜ ਤੋਂ ਮੋਹਾਲੀ ਤੋਂ ਕਿੱਥੋਂ ਮੋਹਾਲੀ ਤੋਂ ਲੜਿਆ ਸੀ ਮੋਹਾਲੀ ਤੋਂ ਲੜੇ ਸੀ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਨਾ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਹੁਣ ਉਹਨੂੰ ਗਲਤ ਨਾ ਕਰੋ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਈਆਂ ਨਾ ਮੁੱਚ ਲੜੀ ਗਿਆ 97, 98, 99, 100, 2012 'ਚ ਮੇਰੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਜ਼ਬਤ ਕਰਾ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਇਹ ਕਹਿ ਕੇ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਦਾ ਸਰਦਾਰਾ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਜੰਮਣਾ ਇੰਨੇ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਆਹ ਕੁੜੀਆਂ ਖੜੀਆਂ 15 ਤੂੰ ਬਚਾਈਆਂ ਮੁੰਡੇ ਬਚਾਏ ਆ ਆਹ ਏਅਰਪੋਰਟਾਂ ਤੋਂ ਲੁੱਟਾਂ ਬਚਾਈਆਂ ਅਤੇ ਵੋਟਾਂ ਉਹ ਵੋਟਾਂ ਤਾਂ ਜੀ ਬਾਦਲ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪੈਣੀਆਂ ਉਦੋਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦੇ 68 ਬੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤੋੜ ਲਏ ਸੀ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕੁਦਰਤੀ ਮੇਰੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਵੀ ਮੰਨੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੇ 68 ਉੱਡ ਗਏ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜੇ 68 ਜਾਂਦੇ ਆ ਪਾਰਟੀ ਤੋੜ ਦਿੰਦੇ ਆ 68 'ਚ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਬੰਦੇ ਮੈਂ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣੇ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਹ ਚਲੇ ਗਏ ਚਲੋ ਇਹ ਮੁੱਕੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਫਿਰ 7 ਗੱਲਾਂ ਮਨਾਈਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ 7 ਗੱਲਾਂ ਸੀ ਇੱਕ ਕਿ ਟਰੈਵਲ ਏਜੰਟਾਂ ਦੇ ਕੋਲ 1 ਪੈਸਾ ਠੱਗੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਰਹੂਗਾ ਸਭ ਵਾਪਸ ਕਰਾਉਂਗੇ 2 ਟਰੱਕ ਟੈਕਸੀ ਕੈਂਟਰ ਟੈਂਪੂ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਟੋਲ ਟੈਕਸੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੂ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਟੈਕਸ ਬਚਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖੀ ਬਚਾਈ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਕਰਾਚੀ ਅਤੇ ਬੰਬਈ 1905 'ਚ ਸਿੱਖ ਗਏ ਆ ਉਹ ਵੀ ਮਿਸਤਰੀ ਸਿੰਘ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਰਾਮਗੜੀਏ ਉਹ ਗਏ ਸੀ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਬਣਾਉਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁੜ ਕੇ ਕਿਹਾ ਇੱਥੇ ਧੱਕੇ ਖਾਂਦੇ ਆ ਜੱਟੋ ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਟੈਕਸੀਆਂ ਪਾ ਲਓ ਇੱਥੋਂ ਕਲਕੱਤੇ ਗਏ ਅਤੇ ਕੰਮ ਚੜ੍ਹਿਆ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿੱਤੇ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਮੰਨਦਾ 3 ਗੱਲ ਮੈਂ ਮਨਾਈ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਰਿਫਿਊਜੀ ਪੱਕੇ ਹੋਏ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪਾਸਪੋਰਟ ਦਿਵਾਓ ਫਿਰ ਮੈਂ ਦਵਾਏ 9300 ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਣਿਆ 9300 ਮੁੰਡੇ ਬੰਦੇ ਪੱਕੇ ਕਰਾਏ ਫਿਰ ਮੈਂ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮਨਾਈ ਸੀ ਬਾਦਲਾਂ ਤੋਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਜਿੰਨੇ ਇਹ ਮੈਰਿਜ ਕੁੜੀਆਂ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹਾਲ ਕਰੋਗੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਮਨਾਈ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ੇਖਾਂ ਦੇ ਕੁੜੀਆਂ ਵਿਕੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾ ਕੇ ਲਿਆਉਂਗੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਇਹ ਮਨਾਈ ਸੀਗੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਹੁਨਰਮੰਦ ਬਣਾਉਣ ਲਈ 100 ਕਾਲਜਾਂ ਵਿੱਚ ਹੁਨਰ ਸਕਿੱਲ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਖੋਲ੍ਹੋਗੇ
एक मैं गल मनाई सी भी जेडे एजेंट आ तेई तेई भी भी लख लैके आईलेट्स कराउंदे आ ते मैं आपां 100 कालजां च फ्री 25,000 च आईलेट्स करा दईए ते सारियां गल्लां मन गए सी। जदों मैं बाद च पुछिया एक दिन कोर कमेटी की मीटिंग च मैं श्री गुरु ग्रंथ साहब जी सौंह कह के ना कोर कमेटी की मीटिंग हो रही सी मैं की नाम लवां वड्डे वड्डे सी बैठे मैं कह जो कोई बचाओ जिहड़े 7 गल्लां कीतियां इन्हां नूं कोई करिए जे ट्रैवल एजेंट एजुंट तां फड़ीए 5-7 बंदे पैसे मिलाइए बाई गॉड मेरे गल सारे दे सारे पै गए ते कह लगे रामू वाली आ लोकां दी लुट तों बिना होर काम भी कोई आउंदा भी बचाउणे ते मैं कहा होर थोनू कहड़ा आउंदा पंजाबी बोली तुसीं नहीं करदे। फिर मैं चुप करके फैसला करता अगे तो मैं कोर कमेटी जाना बंद करता मुड़ के इन्होंने मैनू मोहाली च डाउन करना शुरू करता। फिर मैं गुरु दे कोले जाके उत्थे पंजोखड़ा साहब अरदास कीती रोया मैं कहा मैं तो सच्चे दिलों आया सी कुछ बन जू 5-7 गल्लां हो जाणगियां तो मैनू अंदरों कुछ जिवें ऐ लग्या 8वें पातशाह कहिंदे वी गुंगे तो गीता दे अर्थ साथों सानू कराउणे पए सी जां इत्थों छड के पूर्व देश उठ जा। मैं करे आया मैं सरदार जी नूं कहा वी मैं तड़के जाणा कहिंदी फिर मैं बस जाणा ते कहिंदी मैं तैनूं मैं दसणा नहीं। मैं उत्थे गया जाके मैं वोट पहला कटा ली सी इत्थों मेरी प्लैन सीगी आपदे ढिड च उत्थे मैं बना ली सी गाज़ियाबाद। मैं कहा वह कहिंदा की हाल मुलायम यादव मैं उहदे बड़े काम कीते सी बतौर मिनिस्टर डिफेंस मिनिस्टर कुछ नहीं कर सकदा किसे दा अच्छा सिवाए फौज तो पर दूजे लोगों के काम सोशल वेलफेयर मैं सी फूड मिनिस्टर मैं सी लेबर मैं सी बहुत काम कीते सी करदे करदे सरदार जी मैं वह करता तो वह मेरे ते खुश सी कहिंदा जरा इत्थे ही आ जा। मैं कहा मैं तो आया ही इस काम है फिर कहिंदा फिर दसदा नहीं मैं तो संगदा है कहिंदा अखिलेश नूं मारन बुलाओ उहनूं कहा परसों नूं मंत्रीमंडल का विस्तार होगा रामू वाली जी कैबिनेट पद की शपथ ग्रहण करेंगे मैं बन गया इन्हां नूं की पता तो मेरा की दस दो की लगे जहाँ तक वो मैंने तुम वोटा पाइया थी मैं थोड़ी वोटा लेके मैं तो गूण भी सट गया मैं तो चारा भी सट गया नंगे परी भज गया गधी भी गूण लेके भजदी मैं तो वह भी नहीं लग्या मैं जाके बन गया जाके काम किते हज़ारा बंदियां दी जिहड़ी सरप्लस जमीन निकलती सी मैं बचाई गुरुद्वारा का सम्मान बनाया भर्ती कराए मुंडे कुड़ियां यूपी च पंजाबी बोली का किया पंजाबी नूं लागू कराया पूरे जोर से अते ओए सरदारो कह के कहिंदे सी पुलिस वालियां नूं ओए सरदारो मैं डी जी पी नूं सद के कहा सीएम दे सामने अखिलेश दे मैं कहा वी आ जिहड़ा काम है मैं नहीं होण देना वो कहिंदा जी कल शाम से बंद है हो जाएगा